الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز نال پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الله رب العزت حمد و ثنا تو بعد درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شافع روز جزا جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وبارک وسلم بعد گرامی قدر حاضرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قرآن مجید فرقان حمید دی بڑی معروف آیت مبارکہ دا ایک حصہ تلاوت کیتا اللہ کریم نے فرمایا محمد رسول اللہ کلمہ طیبہ دا جز بھی قرآن مجید دی ایک بہت بڑی آیت مبارکہ دا بھی جز ہے سادہ جہ پنجابی دا ترجمہ محمد اللہ دے رسول نے اس موضوع تے آپ بے شمار مرتبہ بڑی طویل گفتگو سماعت کر چکے ہو میں جو کہ وقت تھوڑا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے نام مبارک دی عظمت دے حوالے نال چند گزارشات پیش کراں گا اللہ نے ارشاد فرمایا محمد رسول اللہ محمد اللہ دے رسول نے دنیا دا کوئی بھی بچہ پیدا ہوئے او دے آمن تو بعد او دا نام رکھیا جاندے انسان جدو دنیا تے نہیں آیا تو لم یکن شیئا مذکورا او اس قابل ہی نہیں ہوندا کہ او دا ذکر کیتا جائے او دی پہچان ہی کوئی نہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا نام مبارک اللہ کریم نے اُدھو رکھا جو تو رب کائنات نے اج پوری کائنات کو چیز بنائی نہیں رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم دے نام متعلق دے متعلق حضرت امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے دیگر علماء نے لکھا کہ حضرت بابا آدم علیہ السلام جدو پیدا ہوئے اللہ کریم نے تخلیق فرمایا تو آدم علیہ السلام جدو دنیا تے تشریف لے کے آئے تے آپ نے اپنے بیٹے حضرت شیث علیہ السلام نو اپنے قریب بٹھایا اور ارشاد فرمایا کہ بیٹا جدو میں تخلیق کیتا گیا اللہ کریم نے میرے جسم وچ ونفخت فیہ من روحی روح پھونکی اور حضرت مفتی احمد یار خنیمی گجراتی رحمت اللہ علیہ لکھ دینے کہ حضرت آدم علیہ السلام دے جسم مبارک دے اج ادھے حصے دے اندر روح پہنچی نیچے والے دھڑ دے اندر روح نہیں سی پہنچی صرف نافت اوپر روح پہنچی تے آدم علیہ السلام نے اٹھن دی کوشش کی تھی صاحب تفسیر مظہری نے بھی لکھیا کہ آپ زمین تے دوبارہ جس مقام تے کھڑے سن اتھے گر گئے کیونکہ نیچے والے دھڑ چ روح نہیں پہنچی اس ویلے اللہ کریم نے فرمایا ان الکا انسان کان عجولا فرمایا بندہ ہے ہی کالا یہ انسان دی جڑی اجلت پسندی ہے تیزی ہے یا جلدی کم کرن دی انسان نو سوچ ہوندی کہ میں جلدی فلاں کام کر لواں اے عالم ازل تو ہے کہ آدم علیہ السلام دے جسم مبارک دے جے ادھے حصے چ روح پہنچی تے آپ نے اٹھن دی کوشش کیتی فرمایا ان الانسان کان عجولا بندہ ہے ہی کالا ہے اجلت پسند ہے جلدی کر دے آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ شیس بیٹا میں اس ویلے جدو اپنا سر اٹھا کے خدا دے عرش ول ویکھیا تے عرش دے پاویاں تے لکھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آ فرماتے ہیں جدو میں جنت وچ گیا تے جنت دے مین گیٹ تے محمد دا نام لکھیا سی
असी अपना घर बना लीए, कोठी बना लीए, फैक्ट्री बना लीए, उहदे बाहर नेम प्लेट लगाने आ, फुला कशाना, फुला घर, फुला अपने नाम की नंबर प्लेट बंदा इस वास्ते लगांदा है कि आने वाली नस्लों को पता होवे कि यह घर किसने बनाया, बनाया किने। हुण जन्नत बनाई तो अल्लाह ने, मगर नाम मुहम्मद लेके रब कायनात ने दसिया कि आने वाली नस्लों को पता लग जाए जन्नत बनाई रब ने, नावे मुहम्मद लगा दी है, नावे मुहम्मद लग गई। जन्नत मेन गेट पर लिख के दसिया कि इतने वही गुजरेगा जो मुहम्मद मुहम्मद करने वाला होगा। तुसी थोड़ा जा हौला बोलो, तुहाडी बार आवाज ना जावे किधरे। मैं रासाई वाल सा और तीन चार दिन के बाद सियालकोट आया, इंतहाई थकावट, नींद नाल बुरा हाल, मगर भट्ट साहब भी माशाला काफ़ी थके आए ने मेरे नाल, असं फिर भी ड्यूटी ते पहुँच गए हाँ। तो मैं जुमा इस वास्ते पढ़ावन भी आना कि जुमा तुलो मुबारक भी हो जाए, तुहाडी ज़ियारत भी सारे की हो जाए, तो तुहाडी सुभाना नाल मेरी पूरी हफ्ते की थकावट भी उतर जाए। मैं दोबारा ताज़ा दम हो जाना सियालकोट आ के, तो हूँ जो कि पूरा हफ्ता मैं सफर रहना आता है, जुमे वाले दिन वापसी आँदी है, तो थोड़ी ज़ियारत करने वास्ते मैं हाजिर होना, वक्त थोड़ा है। तुम सुबह लाखों मैं तुम्हें हजूर के नाम दिए चंदा चमत सुनावा, हाथ ना चुके जे मैं तुम्हें किधरे नज़र लग जाए। सुबह अल्लाह सुबह अल्लाह। आदम अल सलाम फरमा दे बेटा मैं जन्नत च गया तो जन्नत दियाँ हूर के मथियां मुहम्मद का ना लिखा, जन्नत दियाँ हूर बाजुआ फरिश्तिया के परां मुहम्मद का नाम लिखा। आदम अलैहि सलाम फरमाते हैं मैं सोचता सा मुहम्मद कौन है, जिदा नाम अल्लाह करीम ने इतने इहतमाम नाल हर मुकाम पर लिखे। एक दिन हजरत आदम ने पूछ लिया या अल्लाह मुहम्मद कौन है, अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया कि आवेगा तेरी नस्ल चो मगर होवेगा तेरी असल, तेरी असल होवेगा। मैं एक सादा जी मिसाल दे के अर्ज करा, किसान जदों खेत बीज बोजन बीजन वास्ते जांदा है, वो घर विचों इक छोटा जिहा दाना गंदम दा लैके जांदा है, जाके गंदम जदों खेत सटदा है ना, बीज बो देंदा है, ते बाद जदों दरख्त बनदा है, पौधा बनदा है, फिर उपर सिट्टा लगदा है, उस सिट्टे दे अंदर फिर वो ही गंदम आती है। ते हुण जिहड़ा सिट्टा है उह आखे कि मैं ही सारा कुछ हाँ, मगर वह जो जमीन में बीज गंदम का बोझा से बोल के आखेगा ना ना तू मेरी औलाद है, वेखने च तू है पर असल च मैं वा, असल तेरी मैं वा, तुखम मैं वा, तेरा असल बीज मैं वा। आदम अलैहि सलाम बिना तशबीह अर्ज कर रहे हैं कि आदम अलैहि सलाम ज़हरी तौर पर नजर आ रहे मगर असल च पिछे असल मुहम्मद यारा बीज की जात है। अल्लाह करीम ने फरमा लई ला कलमा खलक तुम अफलात लई ला खलक कलमा खलक तुम दुनिया लवला कलमा अजहर तुम रबूबिया, फरमाया आदम के मैं इस मोहम्मद ने पैदा न करना होता मैं आसमान तो जमीन कदों ना बनादा, मैं इस मोहम्मद ने ना बनादा तो मैं कदे भी अपना रब होना जाहिर ना करदा। आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा या अल्लाह ये मेरे तो पहले भी कुछ बनाए, फरमाया हाँ आदम जे वही ना बनादा तो तेनों क्यों बनाना सी। गिरामी कदर हजरात पता चलिया कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा नाम मुबारक भी उदो मौजूद है, ते सच्ची दसो जे नाम है ते जात कोई नहीं, इक्कें जो हो सकदा नाम ते होवे जात ना होवे। मालूम हो गया कि जिदा नाम उस वेले मौजूद सी उस मुहम्मद या नबी दी जात भी उस वेले मौजूद है। ताइयों ते आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया ते तशरीफ लेके आए ना ते आपने तौबा दे वास्ते जदों सजदे च सर रखिया कि अल्लाह की हुक्म अदूली कर बैठा, अल्लाह ने फरमाया गंदम का दाना नहीं खाना, आपने खा लिया। अनकरीब वैसे मेरा दिल कर रहा है कि मैं हजरत आदम अलैहि सलाम का किस्सा जुमातुल मुबारक के खुतबे से शुरू कर लीए, बड़ा मेरा दिल कर रहा है अजकल कोई इलहमी चीज़ है कि मेरे ते वारिद हो रही है कि आदम अलैहि सलाम का किस्सा शुरू करिए, जिमें हजरत यूसुफ अलैहि सलाम का किस्सा असा शुरू किया और तुसा देखा कि तकरीबन 14 जुमातुल मुबारक के खुतबे के अंदर हजरत यूसुफ का किस्सा मुकम्मल होया। इस तरह हुण मेरा दिल करदा कि कसस अंबिया शुरू करिए, अंबिया दे किस्से इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं कि अन करीब मैनूं वक्त मिलिया नदीम साहब हसपे ने, क्योंकि ये यूनान होंदे ने और मेरिया यूट्यूब के उत्ते जितनिया भी इंटरनेशनल लैवल से तकरीर ने वो सारिया इसे बेली का कमाल है।
यूनान रह के पाकिस्तान तो तकरीर यूनान मंगवानियाँ फिर उन्होंने अपलोड करना पूरी दुनिया च फैलाना ये मुहब्बत इन्हों की तो हस पे ने कि माशाला मैंने हूँ नवी तकरीर मिल जाएगियाँ तो मैं इंशाला कसस ओलंपिया अन करीब शुरू कर रहा जुमतुल मुबारक के खुतबा के अंदर एक एक नबी के उत्ते इंशाला जितने जितने भी महीने लग गए उन्होंने जात मुबारक इंशाला गुफ्तगू अन करीब शुरू करा गया सी हुण सुभान अल्लाह कहो तो मैं मुड़ वापस आवा आदम अलैहि सलाम ने सजदे दे सर रखे नाले अर्ज कर दे रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन सलाम तकरीबन तीन या साढ़े तीन सौ साल रोंदे रहे एक दिन कुदरती दलील बन मैं अपने आदम को चुप करावा अल्लाह ने फरमाया जिब्रील मेरे आदम के कोल जाके अजान पढ़ जिब्रील ने अजान पढ़ी अजान ही जी पढ़िया सवाल तू अल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अगली बार का नाम आया आदम फरमाते ने मेरे ख्याल आया कि ओ ही ना से लिखिया पढ़ा रहे आओ अब की अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिहक्की मुहम्मद अब की अल्लाह मुहम्मद आवाज तई माफी दे दे अल्लाह ने फरमाया तब सूरज चुकला माफी मिल गई आओ अब की अल्लाह हुन क्यों पे माफी दे ना फरमाया वसीला मुहम्मद पाया ही अगे पे अपनी माफी मंगी आ के कयामत तक भी अल्लाह की माफी मांग दे मैं सारे माफ तवज्जो है सारे दी भाई आदम पावन मुहम्मद का वसीला ते दुआ हो जाए कबूल साढ़े तीन सौ साल के बाद ते आदम का पुत्र मुहम्मद के वसीले ने दुआ करे तो कदों रद्द होने लगी है बाबा आदम ने भी दसा जो दुआव करो तो वसीले मुहम्मद दे पाया जे मुस्तफा के वसीले ना दुआ मंगिया जे ऐसा हसीन नाम ऐसा हसीन नाम भाई राशिद बोल के कहंदा किड्डा सोना नाम मुहम्मद दा इस नाम दी अरी करे सोना नाम मुहम्मद दा इस नादियारी ये होती ना महफल तो मैं कहना सी चलो लंगर देवांगे तुहानू भाई ये जुमा लंगर कोई नहीं मिलना बगैर लंगर दे पढ़ना पड़ेगा तुहानू भाई जो जुमा पढ़ना हो ना थोड़ा थोड़ा लंगर घरों खा के आया करो है मैं पढ़ रहा किड्डा सोहना नाम किड्डा सोहना नाम किड्डा सोहना नाम मुहम्मद दा मुहम्मद वेखो एक पढ़ भी रहा मर्ज भी कर दे मैं सोहना क्यों है एक बार सारे कहो अल्लाह फिर सारे कहो अल्लाह बेमुर्शदा चुप रवे जिन्हों किसे मुर्शद पढ़ाया पढ़े अल्लाह फिर पढ़ो अल्लाह सारी जिंदगी अल्लाह अल्लाह करता रहे ऊपर वाला हो तू परते नीचे वाला नीचे रह जाता है होठ आपस में मिलते नहीं अल्लाह अल्लाह करता रहे होठ नहीं मिलते पर एक बारी मोहम्मद आखी है तो बारी ऊपर नीचे वाले होठ मिल जाते हैं अब की भी अल्लाह समझ नहीं आई फरमाया सारी जिंदगी अल्लाह अल्लाह करता रहे ऊपर वाले भी नीचे वाले भी मुलाकात नहीं होनी मोहम्मद मोहम्मद करे किड्डा सोना नाम सारे बोलो किड्डा सोना नाम ए विरद करिया जे ए विरद करिया करो जे मिलना ना उस जात नू मुलाकात चाहते हो फिर मुहम्मद मुहम्मद के नाम का विरद करिया जे तो मिलके सारे पढ़िए किड्डा सोना नाम
नाम मुहम्मद का सुना दिया रीशा कौन करे का सोना नाम हाथ बुलंद करके ना लहरा के मुड़ गुण पता चले कि हजूर का दीवाना पढ़ रहे मिलके सारे पढ़िए तेरा सोना नाम मोहम्मद का उस नादी अलीशा कौन करे तेरा सोना नाम मोहम्मद का उस नादी अलीशा करे कि बेटा सोना लगता उठा उच्चा बोले बेटा सोना नाम मोहम्मद का इस नादी अलीशा कौन करे बेटा सोना नाम मेरे नबी दाल ऊपर पी में नीचे दाल ऊपर पी में नीचे दाल मोहम्मद लिखिए ऊपर नीम आंदा नीचे दाल आंदा अति की दिया लाए अपने यार का नाम में दा क्यों रखे आई फरमाया नीम मौला नल मिली है दाल दुनिया नल मिली है नकाए रात में दसना जाना ओ मोहम्मद आया है जेड़ा मौला कुल नहीं जाएगा दुनिया में पई जाए मौला कुल नहीं जाएगा दुनिया में पई जाएगा बेटा सोना नाम मोहम्मद का इस नादी अलीशा कौन करे बेटा सोना नाम ना ते आदम भी सोना इब्राहिम भी सोना नूह भी सोना है ना ते इस्माइल सबीउल्लाह भी सोना है मूसा कलीमुल्लाह भी सोना है ना ते ईसा रूहुल्लाह भी सोना है पर कितना सोना नाम मोहम्मद का उस नादी अलीशा कितना कितना ईमान है मिल के पढ़ो कितना सोना नाम मोहम्मद का इस नादी अलीशा कौन करे तू जग पे साया रहमत का तू जग पे साया रहमत का उस छादी अलीशा कौन करे इतना सोना नाम मोहम्मद का उस नादी अलीशा सारा मिसरा नहीं पढ़ना ना पढ़ो पर किड़ा सोना नाम मोहम्मद दा ये मैं पढ़ लेना ते इस नादी अलीशा कौन करे तुसी पढ़ लिया जे अदो अद कर लिए ना बेटा जिन्या को सुभान अल्लाह बोलिया क्या इन्हें क्यों पढ़ना है भाई अच्छा गल सुन लो किड्डा सोना नाम नबी करीम अलैहि सलात व सलाम ने फरमाया कि अपनी औलादा अपने पुत्रां दे नाम मेरे नाम ते रख्या करो हजूर ने फरमाया तुहाडा की जांदा जे तुहाडे विड़े च चार पांच मुहम्मद फिरदे हो हजूर ने वेखो ना हजूर नु आप ही अपने नाम नाल प्यार है फरमाया और मैं किताब च पढ़े जिदा नाम मोहम्मद होवेगा ना किड्डा सोना नाम मोहम्मद आला हजरत वालिद मौलाना नकील रहमतुल्लाह अलैह लिखदे ने हजरत अल्लामा मौलाना मोइनुद्दीन मुल्ला काशफी रहमतुल्लाह अलैह लिखदे ने जदों कयामत नु महशर दा मैदान सजेगा ना ते अल्लाह दी जिहड़ी मैदान ने महशर च सब तो पहली आवाज आवेगी ना वो आवाज होवेगी मोहम्मद असी महफल शुरू करिए स्टेज ते नकीबे महफल आके पता की कहते हैं महफल का आगाज कुरान मजीद की तिलावत से किया जाएगा असी अपनी महफल की बरकत वास्ते कुरान मजीद की तिलावत तो अपनी महफल का आगाज करने हशर के मैदान जी महफल मिलाद शुरू होनी है ना वह आगाज मुहम्मद नाम तो किया जाएगा आगाज मुहम्मद के नाम तो होगा आवाज कुदरत आएगी मुहम्मद जरा खड़े थे हो
ये आवाज आवेगी 70,000 बंदा उठ के खड़ा हो जाएगा। अल्लाह फरमाएगा तुसी कौन हो? कहेंगे साडा नाम मुहम्मद। अल्लाह फरमाएगा आवाज ते मैं अपने यार नु मारी सी पर तुहाडे नाम मेरे यार दे नाम वर्गे ने। कमली वाले मुहम्मद तुसी अगे ते जन्नत च लगे जाओ ते सारे मुहम्मद पीछे पीछे लगे जाओ। जिहदे नाम नाल मुहम्मद होवेगा ओह कयामत नु बगैर हिसाब दे जन्नत च जावेगा। किड्डा सोहना नाम। इमाम जलालुद्दीन सय्यूती रहमतुल्लाह अलैह लिखदे ने कि महमूद गदनवी बादशाह ने अपने वक्त एक बहुत बड़ा डाकू पकड़िया। बड़े मुकदमा सानू दिते जदों उन्हें सूली ते फांसी का हुक्म दिता ना ऐन सूली ते चढ़ावा लगे ते गल बात महमूद गदनवी उहदे ने शुरू की। महमूद ने पूछा तेरा नाम की है? कहन लगा मेरा नाम महमूद। महमूद गदनवी बादशाह ने सोचा कि इहदा भी नाम महमूद ते मेरा भी। बादशाहां दे कम वड्डे हुंदे ने। बादशाहां दीआं गल्लां बादशाहां वालीआं हुंदीआं, उहनां दे कलाम भी बादशाह हुंदे ने। उन्हें आख्या तेरा नाम महमूद है ते मेरा भी नाम महमूद है। हुण मैनूं खैरत आउंदी है कि मैं महमूद नूं सूली चढ़ा देवां। लिहाजा तेनू माफी है, तू जा तेनू माफी है। वो यार महमूद अपने नाम की गैरत कर दे ते कमली वाला जिहदा रब है ही बड़ी गैरत वाला वो अपने यार दे नाम वाले नूं किवें बेइज्जती करके सटेगा, किवें सटेगा। और उलमा ने ते होर बड़ी प्यार की गल लिखी, कहिंदे ने आ जिहड़ा इंसान दा अल्लाह ने सर बनाया ना एक गोल है, देखो है ना केड़ा गोल है, ये मीम है। आ जिहड़े इंसान दे कंधे बड़े ना ये हा दी तरह ने हा, पेट फिर गोल है, पाँव दाल दी तरह इस तरह। तेरा वजूद ही मुहम्मद रब फरमांदा तेनू दोज़ख च किवें सट दे। हाँ ताइयों ते दोज़खियां दी सूरत नू तब्दील करके दोज़ख च सटया जावेगा। मुहम्मद दी सूरत दोज़ख च नहीं आ सकदी। इंसान नू इसे वास्ते लकद खलकनल इंसान फी अहसन तकवीम, अल्लाह ने सोहना बनाया मखलूकात च क्यों इहदी सूरत मुहम्मद वर्गी। उन सारे मिलके पढ़िए केड़ा सोना नाम मुहम्मद दा, उस नाम दी अरीसा। मिलके पढ़िए केड़ा सोना नाम मुहम्मद दा, उस नाम दी अरीसा। कौन करे अल्लाह ने अपने याद का मुहम्मद रखा। मुहम्मद की पहली मीम हटा दी है पीछे हमद रह, हमद रह जाता है ते हमद की दी होती है। अल्लाह ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह ने फरमाया हमदा सारी अल्लाह से जेड़ा रब्बुल आलमीन अर्ज की थी आलम मुहम्मद ना जो रखे आ। फरमाया माजा से मैं ना पाले आओ अपनी हमद से मैं अपनी ते तेरी मोहब्बत उम्मीद पाके इन्हों मुहम्मद बना दिता है। नाम तेरा होवेगा हमद मेरी पई होवे, नाम तेरा हमद मेरी किड्डा सोना नाम मुहम्मद दा, इस नाम दी अरीसा। सारिया मैं गल्ला इस वास्ते सुना रहे नाल के बरकत भी हो जाए ते तुसी पढ़ो भी किड्डा सोहना नाम मुहम्मद ते तुसी पढ़ नहीं रहे भाई, हाथ चुको। मैनू तकरीबन 11-12 साल हो गए ने तुहानू सबक पढ़ांदिया, इश्के रसूल दा मैं तुहानू सबक पढ़ाया अज तक। मैं तुहानू फिरका वारियत वाले पासे कदे नहीं लैके गया कि मेरी मिल्लत दा नौजवान तबका जदों आवे ते इहनां दे सीने च हजूर दा इश्क पैदा हो जावे। सच्ची दसो जिहदे नां च रब ने इन्नियां बरकतां ते अजमतां रखियां मुहम्मद दी ज़ात च किन्नियां बरकतां हो पड़दियां। अल्लाह के नबी दी अम्मी जान हजरत आमिना फरमा दिया जब कमली वाला मेरे शिकम के अंदर आया मेरे कन्ना च आवाजा आदिया ने आमिना पुत्र आवे उहदा नाम मुहम्मद रख दे। सैयदा आमिना फरमा दिया आवाज दे नवाल आओ पुत्र आवा ते नाम आवा रख दिया पाप रख दे कहना भाई अंग साथ यार सजन बेली आन गवांड वाले सवेशो अखरे बार रखते ने। आवाज आई आमिना ए महबूब भी साडा है नाम ही असई रखना है, महबूब भी साडा नाम भी किड्डा सोना नाम मुहम्मद दा, इस नाम दी अरीसा।
मोहम्मद दा करे तू जग पे साया रहमत दाओ उस छावी अलीसा कौन करे तू जग पे साया रहमत दाओ उस छावी अलीसा कौन करे। अल्लाह ने फरमाया मोहम्मद रसूलुल्लाह और सब ने कलमा तैयबा लिखा। एक बार गौर करो इधर बेच नाम मोहम्मद है किसने मोहम्मद है इधर भी अल्लाह बेच मोहम्मद रसूल अभी भी दिया लेंगे तो कलमा क्यों बनाया। फरमाया कमली वाले आओ तेरा दुश्मन इधरों आवे तू भी मिलेगा रब नाली मुलाकात खत दशोदान करे तू जग पे साया रहमत दाओ उस छादी अलीसा। छादियां रीसा कौन करे।